तो दोस्तों जय श्री श्याम। ये देखिए हमारा गुलाब, जो मैंने बहुत पहले इसकी वीडियो डाली थी, उसमें उस समय इसमें 2 ही 3 फूल आए थे और इस समय इसकी कंडीशन आप देखें तो फूलों का एक अंबार लगता हुआ नज़र आ रहा है। और ये देखिए सब कोई खिला हुआ है, कोई खिल रहा है, कोई खिलने की तैयारी कर रहा है। ये देखिए सब बिल्कुल रेडी। और ये पॉट में ही हम लगाए हैं और इसको मैंने पहले भी आप लोगों को दिखाया था और ये बहुत अच्छे तरह से ग्रो कर रहा है इसमें। और सारे फूल ये देखिए जब स्टार्टिंग होती है, जब खिलता है तो इस तरह का फूल आता है और फिर पुराना होने के बाद में बिल्कुल वाइट हो जाता है। बाकी मिलते हैं किसी नए पौधे में, तब तक के लिए सभी दोस्तों को जय श्री श्याम।